पश्चिम बंगाल की पुरुलिया जिला का अयोध्या पहाड़ विंटर सीजन का शुरू और अंत में घूमने के लिए एक आदर्श स्थान। यहाँ जाकर झरना की नयनाभिराम दृश्य देखें तो आपको ऐसा लगेगा कि ये कहाँ आ गए हम, घर के पास, लेकिन है ये वो अनजान सी। अगर घर के पास ही ऐसा प्राकृतिक सौंदर्य दिखने को मिले तो क्यों इधर उधर घूम के अकारण भटकते रहें। ये पुरुलिया छोटानागपुर मालभूमि और पूरबघाट पर्वतमालाओं की उत्तर और उत्तर पूर्व सीमांत की लगाव में बंगाल की एक प्रांतीय जिला है। यहाँ का भू प्रकृति कठिनाई से बना हुआ है, लेकिन उस कठिनाई के अंदर नजर डालें तो सर्वस्निग्ध सौंदर्य भी आंखों में पड़ता है। ऐसा ही एक है यहाँ का एक झरना। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ का संस्कृति को छूने की कोशिश करेंगे। आप तो जानते ही हैं, हम एक एक वीडियो को अलग अलग भाषाओं में अपलोड करने की कोशिश करते हैं ताकि सभी को थोड़ा बहुत समझने को मिले हमारा वीडियो। इसलिए जब हम अगले वीडियो कहते हैं, हर बार वो जस्ट नेक्स्ट वीडियो ही नहीं होता। ये असुविधाओं को लिए हमें माफ कीजिएगा, हमारा साथ रहिएगा। फिर से मुलाकात होगी। थैंक्स।